हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल्स। तो आज मैं आपको दो होममेड कोल्ड और कफ़ की रेसिपी बताऊंगी जो बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है। पहली रेसिपी जो है वो एक काढ़ा है। उसके लिए हमें 8 से 10 तुलसी के पत्ते, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, थोड़ी सी अदरक, 2 लौंग, 1 टीस्पून अजवाइन, 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गुड़ और 2 कप पानी चाहिए। इस काढ़े को बनाना बहुत आसान है और ये बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है जब उन्हें कोल्ड और कफ होता है। मैं अपने बच्चे को भी यही देती हूँ। तो आइए देखिए इस काढ़े को कैसे बनाना है। सबसे पहले हम एक पैन में 2 कप पानी डालेंगे। गैस ऑन कीजिए और अब इसमें हम अपने सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। सबसे पहले तुलसी के पत्ते, इसके बाद लौंग, फिर अजवाइन, फिर हल्दी और काली मिर्च पाउडर, अदरक बहुत उपयोगी मानी जाती है जब कोल्ड और कफ होता है उसे रिलीज़ करने में, उसे ठीक करने में। तो अदरक इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है, इसलिए प्लीज़ आप अदरक को ओमिट मत कीजिए। आप उसकी जगह सूंठ भी डाल सकते हैं। सूंठ और भी बेहतर और भी अच्छे रिजल्ट्स देती है अदरक की जगह। तो अदरक को हम थोड़ा कूट लेंगे सो दैट उसके जो जूसेस हैं वो इजीली पानी में रिलीज़ हो जाए। ये देखिए कूटा हुआ अदरक है। अब हम इसे पानी में डालेंगे। इस पानी को हमको तब तक बॉईल करना है जब तक ये रिड्यूस होकर हाफ कप ना रह जाए, यानी कि 2 कप पानी को इतना बॉईल करना है कि वो आधा कप रह जाए। उसके बाद हम उसे छान लेंगे। इसलिए आप इसमें जो गुड़ डालेंगे वो आप इसी हिसाब से डालिए कि आपको हाफ कप पानी के लिए डालना है, ना कि 2 कप पानी के लिए। तो इसमें मैंने थोड़ा सा गुड़ डाला। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी और उसके बाद हम इसे बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। आप देखेंगे करीब 10 से 12 या मैक्सिमम 15 मिनट के बाद मीडियम लो फ्लेम पे आपको इसको बॉईल करना है। 10, 12, 15 मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये पानी रिड्यूस होकर हाफ रह गया है। अब हम इसे छान लेंगे। इस काढ़े को अगर आपका बच्चा 1 से 2 साल का है तो आप आधा चम्मच सुबह और शाम दीजिए। अगर वो 2 से 3 साल का है तो आप उसे 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम में दे सकते हैं। और अगर आपका बच्चा 3 साल से बड़ा है तो आप उसे 1-1 चम्मच दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम में दे सकते हैं। ये काढ़ा बड़े लोग भी ले सकते हैं। मैं खुद भी इस काढ़े को लेती हूँ। तो आप उसको बड़े अडल्ट के केस में भी क्वांटिटी सेम रहेगी, 3 चम्मच दिन में 3 बार। इस काढ़े को थोड़ा हल्का गर्म करके लीजिएगा। ठंडा नहीं लेना या नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी नहीं लेना है। थोड़ा सा गर्म कीजिए, हल्का गर्म, और फिर उसे लीजिए। ये काढ़ा बहुत उपयोगी है। बच्चे का कफ बहुत जल्दी ढीला करता है, नेज़ल पैसेज ओपन करता है और कोल्ड और कफ बच्चे में बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। दूसरी रेमेडी जो मैं आज आपको बताऊंगी वो काढ़ा नहीं है, पीने के लिए नहीं है, वो सिर्फ सूंघने के लिए है। तो उससे भी बच्चे का जो नेज़ल पैसेज है वो ओपन हो जाता है। जैसे कफ में बच्चा सांस नहीं ले पाता, वो इस चीज़ में ये चीज़ बड़ी उपयोगी है। तो इसके लिए आपको 5 से 7 लहसुन जो है छीलकर ड्राई रोस्ट करना है एक तवा पे। मीडियम फ्लेम पे आप तवा रखिए, उसको लहसुन को जो है ड्राई रोस्ट कीजिए। जब हल्का हल्का लहसुन का फ्लेवर या लहसुन की स्मेल आपको आने लगे तो आप उसमें 1 चम्मच अजवाइन डाल दीजिए। अजवाइन जो है वो जल्दी रोस्ट हो जाती है, इसलिए हमने लहसुन को पहले रोस्ट किया है और उसके बाद हम उसमें अजवाइन डाल रहे हैं। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि अजवाइन भी थोड़ी सी रोस्ट होने लगी है। जब आपको लहसुन और अजवाइन की थोड़ी सी स्मेल आने लगे, खुशबू आने लगे और आपको दिखने में भी अजवाइन थोड़ी रोस्टेड लगने लगे, ये देखिए थोड़ी सी ब्राउन हो गई है, तब आप उसे एक पुराने रुमाल में निकाल लीजिए। ये देखिए इस रुमाल को मैं यूजुअली इसी चीज़ के लिए इस्तेमाल करती हूँ। तो इसमें मैंने इसे निकाल लिया। इसके बाद आप इसे एक पोटली जैसा बना लीजिए और बच्चे को आप इसे सूंघने के लिए दे दीजिए। अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा थोड़ा छोटा है और आपकी बात नहीं समझता है, इसे नहीं सूंघेगा, तो जब बच्चा सो जाए तो उसके पिल्लो पे भी आप इसे रख सकते हैं सो दैट वो रात में इसको स्मेल करता रहे। इससे बच्चे का जो नाक ब्लॉक हो जाता है, उसे सांस लेने में तकलीफ होती है, वो उस चीज़ में ये चीज़ बड़ी हेल्प करेगी उसका नेज़ल पैसेज ओपन करने के लिए। अगेन इस पोटली को बड़े लोग भी स्मेल कर सकते हैं, स्निफ कर सकते हैं। इससे बहुत जल्दी आराम मिलता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे प्लीज़ लाइक कीजिए और दूसरे लोगों के साथ शेयर कीजिए। विंटर सीज़न अभी आने वाला है, बच्चों को बहुत जल्दी ज़ुकाम और खांसी हो जाता है, तो प्लीज़ ये दोनों रेसिपीज़ आप इस्तेमाल कीजिए और मुझे अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिए। एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। टिल देन बी हैप्पी एंड स्टे हेल्दी।